दोस्तों, ये है पाकिस्तान के दादा जिनके खर्राटे सुनकर पूरा मोहल्ला कान बंद कर लेता है। और ये हैं भारत के दादा जिनके खर्राटे सुनकर पूरा शहर जाग जाता है। पाकिस्तान वाले कहते हैं, हमारे दादा के खर्राटे पूरी दुनिया में सबसे तेज़ हैं। भारत वाले कहते हैं, अरे हमारे दादा के आगे तो सब बच्चे हैं। मुकाबला रखा जाता है। पाकिस्तान के दादा को एक खास बस में स्टेडियम लाया जाता है। भारत के दादा को एम्बुलेंस में लाया जाता है ताकि उनके खर्राटों से शीशा टूट न जाए। फिर शुरू होती है खर्राटों की विश्व युद्ध जैसी लड़ाई। एक जोरदार खर्राटे की आवाज़ गूंजती है, पूरा स्टेडियम हिल जाता है। साल बीत जाते हैं, लोग अब भी उस शोर से परेशान हैं। अब फैसला आप करेंगे। अगर पाकिस्तान के दादा को जिताना है तो कमेंट करें, और अगर भारत के दादा को जिताना है तो लाइक और सब्सक्राइब करें। देखते हैं किसमें कितना दम है।